सस्ता बाजार आ चुका है। मुंबई का सबसे सस्ता एसी ब्लैक वेव एसी। जी हाँ, आ चुके हैं 70% ऑफ ब्रांडेड एसी पे। हम लेके आए ब्लैक वेव की एसी 1.5 टन की। ये होने वाली है मुंबई की सबसे सस्ती एसी। इन्वर्टर 3 स्टार रेटेड। जी हाँ, इन्वर्टर 3 स्टार रेटेड, 10 साल कंप्रेसर वारंटी, 100% कॉपर, 5 ईयर्स पीसीबी वारंटी, 1 ईयर कंप्लीट वारंटी। मुंबई का सबसे सस्ता डे 10 प्राइस चैलेंज होने वाली इस बार एसीज में। हम लेके ब्लैक वेव के एसी सिर्फ और सिर्फ 25,999 में। लेने के लिए कॉल कीजिए सस्ता बाजार। थैंक यू।